प्रीति एंड दिया, हम लोगों की काफी बातचीत हो चुकी है लेकिन आई थिंक अब वो हम इन सबके सामने कर सकते हैं। सो हिंदी अगर आप बात करें टेलीविजन की, माँ एक बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर रही है लेकिन अब उसको हम मेरे डैड की दुल्हन बुलाते हैं बिकॉज डायरेक्टली माँ बोलना शायद मुश्किल है। सो आई नीड टू आस्क यू फर्स्ट, बिकॉज यू केम अप विद दिस कॉन्सेप्ट, इस कॉन्सेप्ट की शुरुआत कहाँ से हुई, हाउ मेरे डैड की दुल्हन? बिकॉज कहते हैं कि टाइटल से ही सबसे ज्यादा क्यूरियोसिटी जो है वो जागती है और इसके साथ जाएगी। So I won't take credit for the concept. The concept actually came from DJs. Diya called me to develop it. So, जो हिंदी में बोलूँ इंग्लिश में बोलूँ? हिंदी में। तो मुझे जिस चीज़ ने बहुत अट्रैक्ट किया वो ये था कि पहली बात तो एक लड़की अपने फादर के लिए दुल्हन ढूंढ रही है कोई ऐसी बहुत नई बात नहीं है, लेकिन what Diya told me that we wanted to do was these characters have to be very believable. और मैं खुद एक single mother हूँ तो I know कि there are a lot of people who are you know in surviving post broken marriages, broken relationships. There are a lot of single parents who are trying to you know bring up children alone. So it's a whole journey which is very difficult to do in a way on your own. And it turns you into a person who's very different from people who are in very accepted sort of relationship such as a marriage. तो सबसे interesting चीज़ मेरे लिए ये थी कि एक लड़की जो कि अपने father को mother के बिना 8 साल से cope करते हुए देख रही है, what she knows about him, what she has become for him, and her coming to a decision कि I'm not enough for him, he needs somebody, he needs a companion who can really be his you know दूसरा भैया, and I can be like a temporary भैया but I can't really be the दूसरा भैया. That is it. I just want to say that my father passed away you know very many years ago, and for a long time my mother and I were sort of together, and each time I used to tell my mom, I said you know कर लो ना किसी के साथ, you know the whole idea was that why can't there be a second chance you know at love. And every time I suggested it, I was also scared because the kind of person meri ma hai thi, she would have said ki yaar tum bank account fill kar lo yaar, gaadi kharab hai, you know mechanic ke paas le jao. So she wouldn't have understood love in that way. For her, love was somebody who could help her fix her life because she was leading a life all by herself. Companionship. Yeah, she wanted someone who could be one paya, you know. So you know, a lot of this, a lot of creating, you know, conceptualizing comes somewhere, creeps in from your personal life. And for me, I think a lot of, you know, a lot of Amber, even though my mom's a woman, a lot of Amber is my mom, you know, very difficult person, but loves so crazily and, you know, difficult to live with and difficult to leave. You know, and that is so other than a second chance and a love story, it's also really about these three beautiful characters, you know, and I guess we'll talk about them as we go along. Yeah, so ye bilkul informal tarike se hum karenge, koi structure nahi hai, so bahut disruption hoga. Aapne ek bahut amazing baat boli ki hum apni personal life se kafi kuch observations jo uthate hain. ये हंसते हैं जनरली, अभी काफी हंस रहे थे हम. वरुण सर इज अ वेरी वेरी लाइक, इनके पास बहुत किस्से हैं, बहुत कहानियां हैं, बट यू हैव नॉट स्माइल्ड From the time you have entered this particular area, are you still in character? He's like that on shooting also. Sorry, ऐसे ही हैं वो. हाँ, उनको हंसाने के लिए कभी tickle करना पड़ता है, फिर भी वो हंसते नहीं हैं. वो हमने काफी सुने. वरुण सर, she mentioned a very wonderful thing के personal life से observation. Personal life में I don't think आप इतने खड़ूस होंगे या इतने ज़्यादा. Okay, I don't think जो character आपका उसको देख के और आपसे मुलाकात करके ऐसा लगता होगा किसी पागल से आप ये नहीं पूछते कि मुझे नहीं लगता आप पागल हैं. खड़ूस आदमी खुद तो नहीं बनेगा. Ladies and gentlemen, he finally smiled. दिया अगली बार माइक नीचे करके हंसता भी. Okay, but clearly no personal observations in your life. I mean, because ये character जो है ये बहुत extreme end पे है. एक तो ऐसा नहीं है कि मैंने ऐसे कैरेक्टर्स देखे नहीं है. तो मेरा पर्सनली मानना ये है कि
साइकोलॉजिकली कह रहे हैं किसी भी तरीके से देखा जाए तो शायद औरतों को हिंदुस्तान में और वर्ल्ड ओवर जो है इस बात की आदत होती है कि हाँ पहले हस्बैंड ही जाएगा और कहीं ना कहीं पे और मैं बहुत सीरियसली बात कह रहा हूँ the three ladies there are like तो उनको जो है शायद कहीं अब ऐसा नहीं कि वो सोचती होंगी इस बारे में लेकिन उनको शायद कहीं ये पता होता है कि हाँ कुछ एक साल जिंदगी के बाद में मुझे अकेले गुजारने पड़ेंगे आदमियों को इस चीज की प्रैक्टिस नहीं होती वो इसलिए भी क्योंकि हमारे इंडियन कॉन्सेप्ट ही ऐसा रहा है कि पति से लड़की 15 साल छोटी हो तो वो ऑब्वियस ऐसे टाइम पे आ जाते हैं जहाँ पहले पति चल बसते हैं तो वो एज डिफरेंस भी इतना रखते हैं ना तो एज डिफरेंस कम करते हैं आप सब एक अब जो सेम एज पे शादियाँ हो रही हैं अब देखो पत्नियाँ बेचारी निकल जाती हैं So, जो एक जर्म जो है ना स्टोरी का अगर आप उसको सोचें तो अब चाहे वो अनफॉर्चुनेट था और हमारी कहानी में तो खैर वो जब अंबर शर्मा की पत्नी की डेथ हुई हुई थी तो उस समय वो जाने की उम्र थी नहीं लेकिन फिर भी आदमियों को अगर एक बार शादी हो जाए तो अकेला रहना वो सीखना पड़ता है और एक तबका ऐसा है जिनको वाकई सीखना पड़ता है क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी का एक बहुत सारा एक जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो बगल में डाल चुके होते हैं बच्चे पालने से लेके क्योंकि टेक्निकली अगर आप देखें तो औरतें जो है वो दो काम एक साथ कर सकती हैं आदमी सिर्फ एक काम कर सकता है सोने का जेनेटिकली जो है वो घर भी संभालती है वो ये भी करती है वो भी करती है आदमी घर से बाहर निकलता है काम करता है अपना पैसा लेकर आता तू घर चला मैं अपना काम कर रहा हूँ तो बहुत सारे काम एक साथ करने पड़ते हैं तो आपका दिमाग जो है वो चेंज होने लगता है डीएनए तो चेंज नहीं होता लेकिन ऑब्वियसली वो इफेक्ट तो पड़ता ही उससे लेकर और खड़ूस हो जाए इंसान उसके बाद अपने आप में रहना शुरू कर दे और बिटरनेस वो अपने आप से भी कहीं ना कहीं शायद अपने आप को रिस्पॉन्सिबल मानता होगा कि अगर बीमारी से पत्नी की डेथ हुई है अगर थोड़ा पहले पता चल जाता है या प्रॉब्ली आई डिड नॉट डू इनफ बहुत सारी चीज़ें होती हैं गिल्ट की कोई हद तो होती नहीं है उसको आप कहीं से भी उठा के कहाँ तक ले जा सकते हैं So, मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं पे आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पीपल और अ लॉट ऑफ मेन हु हैव लिव्ड अ लॉन्ग टाइम आफ्टर द वाइफ पास्ड अवे ऐसा नहीं है कि सबके सब ऐसे थे लेकिन बहुत सारे तो ऐसे ही थे कि एक अपने आप पे रहना खड़ूस सा हो जाना स्माइल शायद आल्सो आई फील कि जब आप किसी चीज़ को लेके अनकंफर्टेबल होते हैं जैसे कि इन्होंने कहा कि आप पूरे वाइफ पे डिपेंडेंट हो जाते हैं आफ्टर मैरिज बिकॉज वो सब कुछ संभाल लेती है तो मुझे लगता है जैसे हम जब हमारी तबीयत खराब होती है वी डोंट फील लाइक डूइंग एनीथिंग फिर हम थोड़े इरिटेबल हो जाते हैं इरिटेटेड हो जाते हैं तो शायद इतना खड़ूस होना ये भी होगा कि इतना ज़्यादा डिपेंडेंट थे वो अपनी वाइफ पे कि उनके जाने पे इतनी अनकंफर्टेबल हो गई इनकी लाइफ कि ये इरिटेबल हो चुके हैं अब हर किसी पे चिढ़ते रहते हैं क्योंकि ये खुश नहीं रहते सो ये ऑल्सो वन ऑफ द थिंग्स जो हमने करने की कोशिश की है इसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में भी कैरेक्टर पे नहीं जाऊँगी पर फिर भी कि एक तो होता है जेनेरिक कि हाँ ऐसा होता है जो आदमी अकेले रह जाते हैं वो नहीं मैनेज कर पाते देर इज़ अ डिपेंडेंसी इंडियन सोसाइटी में दूसरा हमने उसको कैरेक्टर को ऐसा बनाया है कि इट गोज़ टू अनदर लेवल कि वो आदमी ऐसा था जिसके लिए उसकी बीवी उसका ब्रिज थी वो सोशली इनेप्ट आज है क्योंकि हर चीज के लिए उसकी पत्नी जो थी वो उन दो हाँ तो वो वर्ल्ड व्यू जो उसका था जो लोगों से कम्युनिकेट करने का होता वो उसकी वाइफ के थ्रू ही होता था तो अब सडनली ही इज नॉट जस्ट लॉस्ट हिज पार्टनर ही इज आल्सो लॉस्ट हिज वॉइस ही इज आल्सो लॉस्ट हिज स्पिरिट इन अ वे बिकॉज शी इज द वन हु ब्रॉट ऑल ऑफ दोस थिंग्स टू सो दैट मेक्स हिम यूनिक थिंग देन ही इज नॉट जस्ट अनदर मैन जिसकी वाइफ 8 साल पहले मर गई है ही इज अंबर शर्मा और उस पे क्या असर हुआ क्योंकि उसकी वाइफ मरी सो वरुण जो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं ऐसे लोग मैंने भी देखे हैं अंजलि जो कैरेक्टर प्ले कर रही है वो भी देखे आप जो कैरेक्टर प्ले कर रही है ना वैसे लोग भगवान के भेजे हुए दूत होते हैं बिकॉज इतनी पॉजिटिव बिकॉज इट्स वेरी डिफिकल्ट टू फाइंड समबडी हु इज दैट पॉजिटिव के लाइफ में मतलब अभी जैसे यहाँ से जितने भी लोग हैं अपने घर से निकले ट्रैफिक का टेंशन बिल्स का टेंशन घर पे जो काम रुके हुए हैं उनका टेंशन आपकी लाइफ में ऐसा लगता है कि मतलब आपकी मेमोरी ही नहीं है पिछले मिनट की ये क्योंकि ये जो गुनीत सिक्का है इसका कैरेक्टर ऐसा है कि उसको लगता है घर में आग लग गई देखो लोगों के लाइफ में सबकी लाइफ में प्रॉब्लम हो रही है सबकी ये जो बंदी है उसे लगता है कि मेरे घर में आग लग गई बहुत बुरा हुआ लेकिन अब तो लग गई ना अब मैं रोऊंगी भी तो क्या लगी तो गई है
अब जो लोग बुझाने आ रहे हैं मैं रो भी रही होंगी तो वो भी इरिटेट हो जाएंगे, बल्कि हंस के बोलो थैंक यू आप आए हमारा घर बुझाया, तो वो खुद को भी खुशी देगी और सामने वाले को भी खुशी देगा, उससे दो दिन और वो हेल्प करेंगे। तो स्माइल करने से आपको फ़ायदा ही होता है। ये उसका आइडिया जो है लाइफ जीने का वो ऐसा है कि अगर ट्रैफिक में फंसे हैं तो मैं ही नहीं फंसी हूँ, ऑटो वाला भी फंसा है, वो भी इरिटेट हो रहा है जबकि वो ड्राइव भी कर रहा है। लोग इरिटेट भी होते हैं, उसे भी इरिटेट कर रहे होते हैं, तो कहाँ से लेकर आए, क्यों लेकर आए, कैसे लेकर आए, फंसा तो वो भी है, उसे हंस के बोल दो कि भाई साहब पानी पियोगे, सो वो भी खुश, दो घंटा और लेगा शायद, एक रुपया छोड़ भी दे। आप लाइफ में ऐसी श्वेता? बहुत थोड़ी सी। नो, बिकॉज वरुण ने बोला कि ऐसे वो लोगों से मिले हैं, राइट? आपके लिए व्हेन यू रेड कि आपको ये कैरेक्टर प्ले करना है, मतलब आपके लिए कोई रेफरेंस पॉइंट था भी या आपने बोला कि नहीं जो मैं ऐसे लोगों से नहीं मिली, पर कहीं ना कहीं मेरी बीटी ऐसी है, पलक ऐसी है कि जब भी मैं कभी क्यू में खड़ी हूँ या पर कोई मेरे आगे आ जाता है तो मैं सोचती हूं एक्सक्यूज मी, अब मैं लाइन में हूँ, आप पीछे जाइए, तो बोलती कोई बात नहीं, कोई चाहिए चाहिए, मैं कहती क्यों, एक बंदा आगे जाने से आप लेट नहीं हो जाओगे, वहाँ खड़ी रहो, तो वो ऐसी है। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं मेरी बेटी थोड़ी बहुत होनी, शायद आगे चल के हो जाए, पर अभी थोड़ी थोड़ी उसके रेफरेंस उसमें दिखते हैं। So we've spoken to the dad, we've spoken to the dulhan, let's talk to the key. Anjali, right? Anjali, आप जब दो ऐसे seasoned actors के साथ है ना, हाँ निया, right? निया, of course. So जब एक दो seasoned actors के साथ में आप हैं, especially he's playing your father, somebody who's been working for so long, he's seasoned, he knows, he'll come on the set, switch on. लेकिन ये जो actors होते हैं, नहीं मतलब switch on in the sense, the acting bit. So जो actors होते हैं, especially जब आप एक father daughter का relationship portray कर रहे हैं, मतलब क्या आप एक दूसरे के साथ ज़्यादा वक्त बिताते हैं to just get that dynamic right? How do you make it convincing? Because let me tell you, it is damn convincing also. Yeah, so actually मेरे लिए तो ऐसा हो रहा है कि मैं अपनी real life अब real में जी रही हूँ, because I lost my dad when I was very young. I was just 4 when I lost my dad. तो in fact काफ़ी चीज़ें positive भी थी when I was working for this character, क्योंकि मैं खुद अपने mom से बहुत close हूँ और बहुत love है, बहुत affection है, तो I knew कि ये ही मेरे एक होना है टुवर्ड्स माई डैड, तो वो चीज़ था। बट आई डोंट नो एक डॉटर अपनी डैड के साथ कैसे रहती है, कैसा रिलेशन रहता है, तो वो आई थिंक इट्स कमिंग नेचुरली ऑन सेट एंड हीज बीन वेरी हेल्पफुल ऑन सेट्स। तो सम नेचुरल फर्स्ट डे आई वाज लाइक अच्छा चलो सीनियर एक्टर है, आई हैव टू बी स्वीट टू हिम, सेकंड डे से ही गिव इट वन टू मी, आई एम गिविंग इट बैक टू हिम, तो वो सब नेचुरली अभी आ रहा है, याद करना पड़ा। उसके साथ ये होता है कि जब स्क्रिप्ट हाथ में आती है तो भैया वो बस स्क्रिप्ट ही रह जाती है, बाकी सब वो चेंज करके अपना नया नया डाल के सामने वाला काट नहीं सकता, क्योंकि वो इतने माइंड बहुत काम में लगा हुआ है, माइंड ब्लोइंग वन लाइनर्स होते हैं, माइंड ब्लोइंग वन लाइनर्स होते हैं कि आप काट नहीं सकते, इट इज गोइंग टू मेक पीपल लाफ, तो आप कुछ नहीं कर सकते, और इसके लिए ये स्क्रिप्ट है, ये मेरी बाइबल है, कुछ नहीं कर सकते। ये तो होने नहीं था, लेकिन से हो गया, because he always has something or the other, कुछ तो कॉमिक रहता है। The two ladies, all their positively motivated day. और कुछ नहीं है, सिर्फ थोड़े मलाइन करने के लिए जो है श्वेता ने बात कही है। जहाँ पर ऐसा है कि मैं बैठी हूँ उसके बगल में और मैं सोच रही हूँ कि उनसे बात करेंगे, इन्हें बात करना भी था, तो ये पूछते हैं एक्सक्यूज मी आप परेशान है क्या, सडनली मैं बैठी हूँ, रोल एक्शन होता है, मैं बैठी हूँ, मुझे आवाज़ आती, अब मैं सोच रही हूँ कि मतलब कौन बोल रहा है, सडनली ऐसी मेरे को ये बगल से सीट में करा है, व्हाट कहते हैं आप परेशान हैं, इस तरह की इम्प्रोवाइजेशन करता है। अब एक्टर जो बम्बई में लोग करते हैं, दिल्ली में किसी को बुलाना हो तो दिल्ली में ऐसे बुलाते हैं, तो अब अलग-अलग ये तो छोटी-मोटी चीज़ें। You're not prepared, so you're not prepared. You start laughing. But मैंने डायलॉग नहीं चेंज किया था, ये ऐड किया था। प्रीति बाजी एंड ऑफ इट तुझे पता चलेगा मैं बिल्कुल सही था। Method acting in a way. Okay, so हमने जिन शोज की बात की, दिया आप जो आपने प्रोड्यूस किए हैं, बनेगी अपनी बात, जस्सी, now those were disruptors.
And I'll say disruptors, why? Because जिस टाइम पे वो शोज आए थे उस टाइम पे जो बाकी शोज बन रहे थे वो वैसे नहीं थे. अब अगर बात करें टेलीविजन पे जो शोज आ रहे हैं विदाउट नेमिंग देम, सो एक सेट पैटर्न बन गया. हम जानते हैं कि वो शोज कैसे हैं. सो ये जो शो आपने बनाया मेरे टाइम के दौरान, वाज इट कि डिसरप्ट करना है फिर से, या आप बाकी जो शोज बन रहे हैं वो बनाना ही नहीं चाहती वैसे? यार कोई नहीं सोचता इतना कुछ. अपनी टीवी बंद की हुई है 2-3 सालों से. So that has been easy and helpful, to be honest. Because I'm not watching what is happening. Yeah, because I'm not interested in any comparison. I'm not playing any sort of competitive kind of. You know, I'm not competing with anyone else. You're just competing with yourself and your ability. कि आप अगली बार कैसे किरदार सामने ला सकते हो? Because so much of whatever DJs has done has been a lot about characterization. You know. So whether it's left, right, left, Jesse, you know, Jess Mama, Banegi, whatever. And I think what's really been good for us is it feels like first day of school, to be honest. You know, it's such much lag raha hai pehla din hai. It's been 2 years since we've been on television. The break has been awesome. It's rejuvenated us. It's helped us open our minds. We've done a couple of web shows. So it's been really, really special for us, Tony and me, for everyone at in the company. The ability to look at characters and content in a slightly different way, the confidence to do that, and the ability to convince 10 other people that they should also look like that has been a really amazing journey. Because when we narrated the idea in Sony, you know, first everyone was like, and then they said, okay, we see a lovely triangle here, something new. And then Danish told us only one thing, jao, make a good show. I mean, how many people have said that in the last 4-5 years? I don't think anyone has said that. All they say is, aapko ye rating chahiye, aapko ye chahiye, kahani badal do, kuch bhi karke rating le aap. You know, I mean, it's early days, but I think that vision will not change. Ki jao, ek true to concept, true to the writing, make a show that is honest, and there is a certain simplicity in it. And sometimes simple things are honestly very hard to do, and to find you know, humor in such very deep pain is really the challenge of doing Mere Dad Ki Dulhan. Because kahin bhi zyada funny ho sakta hai ya zyada painful ho sakta hai, and we have to always keep balancing it, you know. Okay, so I think मेरे को तो लग रहा था कि काफी लंबा चलेगा, लेकिन पीछे से आवाज आ गई कि अब नहीं नहीं रुको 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 रुको. नहीं, Varun needs to say something. No, Varun needs to say a lot, and Shweta has to say a lot, because both of them, we were talking about how they have been in the television industry for so long. Let's talk about their chemistry. So जो chemistry की बात कर रहे हो, chemistry देखने को तो मिल गई थी, क्योंकि आप दोनों देखो ना, as always she's sitting right in the middle of it. कहीं कुछ ऐसा कुछ बोल दें. आपने जो शोज किए हैं इन द पास्ट, राइट, अब वो रिक्रिएट भी हो रहे हैं, ठीक है, उनको मतलब लोगों के साथ लेके बनाया जा रहा है. ये जो टेलीविजन ऑडियंस है आज भी, डू यू थिंक हम लोग जो शोज बना रहे हैं द प्रेडोमिनेंटली फॉर द वुमेन ऑफ इंडिया? हाँ, क्योंकि वही जो मैंने कहा कि एक्चुअली आज भी हमारे कंट्री के 60% ऑफ प्लेसेस और एरियाज और सिटीज में औरतें ही हैं जो ज़्यादा दबाई जाती हैं, मर्द नहीं. तो कॉन्सेप्ट भी ऐसे ही बनते हैं जहाँ पर औरतें बाहर आए, क्योंकि स्टोरी का हीरो तो वही होता है ना जो दबा हुआ होता है और बाहर आके लड़ता है अपने राइट्स के लिए. इसलिए आज तक हमारे इंडिया में जो होता आया है उसके ऊपर इस तरह के कॉन्सेप्ट बनते आए हैं कि प्रोटैगनिस्ट हमारी एक दबी हुई औरत होती है जो बाद में जाके झांसी की रानी बनती है. तो ये स्टोरी इसलिए अब तक बनती आई है, लेकिन अब कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है. अब डैड की दुल्हन आ रही है, मतलब ऐसे जैसे जैसे हमारा एरा बदलता है, हमारे देश के कानून बदलते हैं, हमारे देश की थिंकिंग बदलती है, उस तरह के कॉन्सेप्ट आने शुरू होते हैं. तो मेरे ख्याल से ये पहला स्टेप है जो बाकी डोमिनेंट फीमेल डोमिनेंट से बाहर आया है एंड इट्स डूइंग समथिंग डिफरेंट. आई थिंक I'm sure जो प्रोमो आया होगा आपको काफी लोगों ने मैसेज किया होगा. इनफैक्ट मैं तो सच बोलना चाहता हूँ, आई थिंक काफी लोग जो टीवी देखना नहीं अभी तक नहीं, मतलब ये सच बोलना चाहता हूँ, मतलब ब्लंटली बोलना चाहता हूँ, अ लॉट ऑफ पीपल जिन्होंने टीवी देखना बंद कर दिया था, इंडियन टेलीविजन जिस तरीके के शोज बन रहे थे, दे आर कमिंग बैक थैंक्स टू
a show like that, आपको ये बात के मतलब definitely किसी ने तो बोली होगी। हाँ, एक दोस्त ने फोन करके ये बोला था कान से खून निकल गया, भाई कितनी बार दिखाओगे इस प्रोमो को। हाँ, और वो भी लेकिन ये तो है कि बहुत अच्छी तरीके से प्रमोट किया गया है। और दूसरा जो मेरे ख्याल से सबको पता ही है कि जिस तरीके का टेलीविज़न हम लोग अब आदि हो चुके हैं पिछले 15-20 साल से देखने के लिए, इट हैज़ ओवरस्टेड इट्स वेलकम। ये स्थिति नहीं हो जानी चाहिए कि एक किसी देश में, चाहे वो हिंदुस्तान हो या कहीं पर भी हो, हम अपनी बात कर लेते हैं कि आप इस तरीके का टेलीविज़न बना रहे हैं जो कि एक तबका ही देखे, और एक कोई अगर इंटेलिजेंट ग्रुप है या फिर ऐसे लोग हैं जो कि अलग अलग तरह की कहानियाँ देखना चाहते हैं, उनके देखने के लिए कुछ भी ना बचे। तो अगर आप पीछे जाकर देखें तो दूरदर्शन के समय में मेरे ख्याल से ज़्यादा बेहतर काम होता था, जब आपके पास जो है कब तक पुकारू भी एक शो चल रहा होता था, नीम का पेड़ टाइप के होते थे, मतलब आप प्रेमचंद की कहानियों पे आप शोज बनाते थे, गालिब मिर्ज़ा गालिब उस समय चल रहा था, तो लेकिन आपके पास अलग अलग तरह की कहानियाँ होती थी देखने के लिए। और मतलब बहुत दुख के साथ कहना पड़ता है कि हमने तो कपड़े सूखने की रस्सियों पे लैपटॉप सूखते देखे हैं पिछले कुछ समय में, जो कि सही बताऊं तो ना वो उस औरत की इंटेलिजेंस के बारे में कुछ कहते हैं जिसको कि आप जो है एम्पावरमेंट देना चाहते हैं कि मतलब सो हम किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं। और हम लोगों ने पिछले 10-15 साल में मेरे ख्याल से जो है ये लोगों की साइकी में घुसा दिया है कि अच्छा अब ये टीवी ऐसा ही बनेगा, अगर आपको देखना है तो देखिए, नहीं तो फिर किसी दूसरे चौक जाइए, हमारे पास आपको दिखाने या बेचने के लिए आपके कुछ नहीं है। सो एक चीज़ तो है कि कम से कम देखो कहीं ना कहीं पर किसी ना किसी को तो पहल करनी थी शो के साथ, क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो खैर आज मेरे ख्याल से वो ऑलरेडी डिसाइडेड है। जब टेलीकास्ट होगा लोग देखेंगे, उसके बाद उनका क्या रिएक्शन होता है वो तो जस्ट ऐड करेगा उसकी प्रोग्रेस पर। लेकिन इस तरीके की चीज़ें जो है वो अगर चलती हैं तो कम से कम एक्टर्स, प्रोड्यूसर्स और चैनल, इन तीनों के लिए जो है एक कम से कम एक स्टार्टिंग पॉइंट तो होगा, एक रेफरेंस पॉइंट होना चाहिए कि अच्छा इस तरीके का काम अगर आप ढंग से करें तो देर इज़ अ वे फॉरवर्ड। एंड फ्रैंकली फॉर इयर्स टुगेदर वी हैव वॉक्ड अ पाथ ब्लाइंडफोल्डेड कंप्लीटली, वी डू नॉट इवन नो वी आर हेडिंग। सो आई वांट टू पुट दिस क्वेश्चन टू यू बोथ। ये जो वर्ड है ना काफ़ी उछाला गया प्रोग्रेसिव, क्योंकि हम चाहते हैं कि रियल लाइफ में हम प्रोग्रेसिव बने, लेकिन जो हम टेलीविजन पे देख रहे हैं वो प्रोग्रेसिव नहीं है, काफ़ी हद तक रिग्रेसिव बोल सकते हैं। हाउ डिफिकल्ट इज इट दैट जब रिग्रेसिव कॉन्टेंट सक्सेसफुल है, जो 10 शोज हैं उसमें काफ़ी ऐसे शोज हैं जिनमें रिग्रेसिव कॉन्टेंट है, हाउ डिफिकल्ट इज इट टू पिच अ शो जो प्रोग्रेसिव है जबकि वो सक्सेसफुल नहीं है। सो आई स्पीक फ्रॉम अ राइटर्स पॉइंट ऑफ व्यू कि आई डोंट हैव टू पिच द शो फर्स्ट ऑफ ऑल, द प्रोड्यूसर हैज टू। पर सो रिग्रेसिव प्रोग्रेसिव की भी दो अंडरस्टैंडिंग है, जो हम लोग पहले भी बात कर रहे थे कि स्टोरी टेलिंग रिग्रेसिव हुई है, या जो लोग आज को देख रहे हैं पिछले 10 सालों में वो ऑडियंस बदल गई है, वो छोटे छोटे गांव में टीवी पहुंच गया वो लोग भी देख रहे हैं, उनकी रिलेटिबिलिटी अलग है, ये सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से टीवी जहां पहुंचा है वहां पहुंचा। ऑन दी अदर हैंड आई डोंट थिंक वन शुड सेट आउट टू मेक समथिंग ऑलरेडी हैविंग यू नो द सक्सेस रेट और नॉन सक्सेस रेट इन माइंड। सी व्हाट वी आर डूइंग इज वी आर ट्राइंग टू टेल अ स्टोरी एज वेल एज वी कैन, एंड यू नो वी समथिंग दैट वी वुड लव टू वॉच। बिकॉज मुझसे पूछा जाए तो द अदर काइंड ऑफ शोज लिखने की मेरे अंदर कैपेसिटी भी नहीं है, मैं तो सोच रही थी कि मेरा काम बंद हो जाएगा मुझे टीवी तो अब कोई बोलेगा नहीं लिखने को, बिकॉज आई रियली डोंट हैव द कैपेबिलिटी टू राइट दोज काइंड ऑफ शोज। सो फॉर मी इट्स ग्रेट न्यूज दैट वी आर डूइंग समथिंग लाइक दिस। वेदर इट विल बी अ क्लटर ब्रेकर नॉट बी अ क्लटर ब्रेकर, क्या ये नीड है या नहीं है, ये तो जब होगा तभी पता चलेगा। आई थिंक कभी कोई एक फिल्म आती है विच सडनली स्टैंड्स आउट फ्रॉम अदर्स, यू ओनली नो आफ्टर पीपल वॉच इट दैट ओ ओके यू नो फिल्म लाइक दिस कैन स्टैंड आउट। सो आई थिंक एज मेकर्स एज अ राइटर एंड एज अ प्रोड्यूसर दे आर विल बी एबल टू आंसर बेटर। एज अ राइटर आई एम ट्राइंग टू डू जस्टिस टू द सब्जेक्ट इन द वे दैट आई बेस्ट अंडरस्टैंड, आई एम ट्राइंग टू ब्रिंग माई ट्रूथ इन टू इट। Then what happens to it? I can't keep the audience in mind all the time when I write, because then I'll always be second guessing.
कि इसको ये देखेगा कि नहीं, अब वो गांव वाले देखेंगे कि नहीं, अब वो मेरठ वाले देखेंगे कि नहीं. आई कैन राइट लाइक दैट, यू नो. सो आई थिंक माय जॉब इज रियली टू डू द जॉब दैट हैज बीन गिवन टू मी एज बेस्ट एज आई कैन. सो या दिया मैम, यू हैव अ टफ जॉब. सो आई डू रिमेंबर जस्सी के टाइम पे, यू नो, बहुत सारे सास बहू सीरियल्स थे उस टाइम. दे वर डूइंग वेरी वेरी वेल. एंड व्हेन द कॉन्सेप्ट केम आउट, सम यू नो, एवरीवन वाज वेरी स्केयर्ड. फैशन हाउस, एक अगली लड़की, यू नो, एवरीथिंग वाज गोइंग अगेंस्ट अस. एवरीथिंग वाज गोइंग अगेंस्ट व्हाट टेलीविजन स्टूड फॉर. एंड आई थिंक, यू नो, दैट इज द फन पार्ट. एवरीथिंग न्यू कम्स ओनली बिकॉज ऑफ दैट. किसी ने बोला फैशन हाउस हटा दो, किसी ने बोला अगली लड़की हटा दो, आपने बोला कहानी क्या बचेगी यार, कुछ भी नहीं है इसमें, तो नहीं बनाते हैं, you know, और कुछ भी ऐड ना करना है, और किचन पॉलिटिक्स, और ये कहानी ऐसे बना देना. एंड देन वी फॉट दैट बैटल फॉर अ ईयर. एंड एट अ टाइम वेयर एवरीथिंग वाज सॉरी गोइंग अगेंस्ट अस, वी वर ऑल अ बंच ऑफ पीपल, सुनील ओला डाउनवर्ड्स वर ट्राइंग, कुणाल दास को वर ट्राइंग टू डू समथिंग विच स्टूड अपार्ट. एंड आई थिंक इट जस्ट नीड्स अ लिटिल करेज. You know, you just focus on what you have to do, and I think that's the most important thing, because there were a lot of people at that time telling us, "Nahi yaar, usko jaldi sundar bana do, koi bhi ek ugly lagi." Because you know, but I think audience relates to characters and emotion, and there was enough emotion over there, and I think that's almost a similar space. One side of like a whole lot of television, one side, and suddenly there is Meri Dad Ki Dulhan, which is trying to do things in a slightly different way, you know. You know, also why dad, मेरे डैड की दुल्हन इज डिफरेंट, बिकॉज हम हमेशा जब भी लव स्टोरी के बारे में बात करते हैं, वी टॉक अबाउट रोमांस, वी ओनली टॉक अबाउट 16 साल की लड़की और 20 साल का लड़का. जवानी के चार दिन में आपको प्यार होता है, बाद में नहीं होता. Except is not like that. It's not age bound. It's not age bound. You know, love doesn't see a age or a, you know, characteristic color or, you know, age. किसी भी एज में प्यार हो सकता है, किसी भी एज में आपको कंपेनियन मिल सकता है. तो ये भी कॉन्सेप्ट एक चेंज हो रहा है जो लोगों को पसंद आ रहा है, कि आपने ये नहीं दिखाया कि मतलब बस हम अभी कॉलेज से निकले हैं, बाल उड़ा रहे हैं और हमको प्यार हो गया. इट्स अबाउट टू पीपल जो शायद बैठ के रोज बेबू हाउ आर यू, बेबू गुड मॉर्निंग, बेबू नहीं कर रहे हैं, दे एक्चुअली टॉकिंग कर रहे हैं, तुमने मेरा रुमाल देखा कल, तुम आई थी कार के चली गई. ये भी प्यार है, रोमांस है. वी आर लुकिंग एट टू काइंड्स ऑफ लव हियर. You know, so one should not think of it only as one-dimensional, the love between two, like second chance of these two people. It's the daughter, father-daughter love, and the these two people love, and then the daughter falling in love with this woman who's just entered. And that is something that we've not seen a lot. Right. Because generally, हम देखते हैं कि अगर single parent है, सबसे ज़्यादा मुश्किल जो होती है, वो होती है for the child to adjust. And adapt to a new person. To even make space for another person to enter their world, which is so fixed. I think that's the whole fun of it. So it's going to be a great struggle for the dulhan to make her way into this house. It's going to be a huge struggle for the man to allow, you know, his life to change, which he is so used to. And it's going to be very difficult for her to also, because we are not looking at one kid jiski ki koi aayegi aur uski maa ban jayegi. She's not going to be a mom figure for her. She's a grown-up, she is working, she's got her own ambitions. So for her to, what unique space will she give this woman in her life? So I think it's a beautiful triangle in some ways, where everyone is struggling with the kind of love they have for each other. So only time will tell ke Sikka Sharma banegi ki nahi, right? But best of luck, and thank you for making a show which is that clutter-breaking. के प्रोमो से लेके अब हम जब ये बात कर रहे हैं तो एवरीबडी इज एक्साइटेड टू वॉच द शो. थैंक यू वरुण, अंजलि, श्वेता, दिया एंड प्रीति. लेडीज एंड जेंटलमैन, इसी के साथ हमारा ये आज का प्रोग्राम जो है वो समाप्त होता है. और समाप्त नहीं हुआ ना, फर्स्टली थैंक यू फॉर द मेरा मेरा वाला जो होता है.
लिख सकते हैं क्या आगे खींच के? सबसे कैसे कमेंट्स मिले आपको अपने प्रोमोस देके जो कि बहुत अप्रिशिएटेड है? मैंने तो बता ही दिया कि मतलब कैसा कमेंट मिला था, बट ये है कि हाँ शायद ही कोई ऐसा बदला होगा जिसने कि इस शो के बारे में सुना नहीं होगा या प्रोमो देखा नहीं होगा, जिस तरह से जिन जिन जगहों पे उसको प्रमोट किया गया, पूरा सोशल मीडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म सारे के सारे भरे पड़े, तो मेरे ख्याल से अब वो हम लोगों के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी और बढ़ जाती है कि काम जो है वो और बेहतर तरह से करें, और जिस तरीके की शुरुआत जो हमें अभी तक देखने में आई वो बरकरार रहे शो की। और मुझे ऐसे कमेंट्स मिले हैं कि आपको थोड़ा जवान बनना नहीं मिला दुल्हन बनने के लिए, लेकिन मैंने उनको कहा कि डैड की दुल्हन का कॉन्सेप्ट है तो हाँ। और दूसरी कमेंट मिली है कि आप लोगों ने जो ये मैच्योर लव स्टोरी दिखा रहे हैं, ये जो टीवी पे बहुत कम आता है, ये भी लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया। लोगों ने बहुत मैसेज किया है कि आपने जो मैच्योर लव स्टोरी बनाई है वो बहुत अच्छा है, कमेंडेबल, और निया को बहुत पसंद किया जा रहा है। हर कोई कह रहा है कि बहुत क्यूट लड़की है, सब मुझे मैसेज कर रहे हैं कि निया आपकी बड़ी क्यूट है, आप प्लीज़ उसके साथ कोई फोटो पोस्ट कीजिए। सो दे कीप कॉलिंग मी फॉर हर। मेरा तो डेब्यू है तो ऑफकोर्स सब लोग बहुत एक्साइटेड है, सब खुश है, और काफ़ी रैंडम लोगों से मुझे मैसेजेस आ रहे हैं, तो आई थिंक इट्स अ न्यू थिंग फॉर मी, तो आई एम लविंग इट। Concept because of the character, because you know what, I used to get a lot of offers for television, lekin acche acche shows ka concept, acche acche shows, acche acche production houses ne mujhe approach kiye hain naye shows ke liye, lekin unki problem ye hoti thi ki shows ki story acchi hoti thi but as a character jo mujhe play karna hai agle saal do saal ke liye usme kuch khaas nahi hota tha, mujhe pata hota tha ki 2 ya 3 mahine mein main bore ho jaungi, to meri himmat nahi hoti thi aise concepts ko haan kehne ke liye, lekin ये मुझे पता है कि 3 महीने तक तो मैं डिस्कवरी करती रहूँगी कि इसमें करना क्या है, उसके बाद पता नहीं क्या क्या निकलेगा, सो इट वॉज वेरी एक्साइटिंग, सो आई हैड टू से यस फॉर दिस। क्योंकि जैसे आपने अपने कैरेक्टर के बारे में बताया कि काफ़ी ज़्यादा जॉली टाइप की है, सब चीज़ एकदम हैप्पीली देखती है, तो जैसे आपने बताया कि कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है कभी कभी उस तरह का रियल लाइफ में होना, तो क्या कहेंगे कितना ज़्यादा डिफिकल्ट है ये टास्क है आपके? बहुत डिफिकल्ट है, मतलब इतना ज़्यादा डिफिकल्ट है कि कई बार अभी अब जबकि हमने कितने सीन्स बीच में किए हैं, मतलब हम टेलीविज़न में जब नया शो बन रहा होता है तो हम फर्स्ट एपिसोड, सेकंड एपिसोड, थर्ड एपिसोड करके नहीं जाते, हम रैंडम सीन शूट करते हैं, रैंडम सीन्स में इतना डिफिकल्ट होता था कि इतना बड़ा क्राइसिस है उसके सर पे, लेकिन फिर भी वो हंसे कैसे, फेक ना लगे, इरिटेटिंग ना लगे, फिर कन्विंसिंग भी लगे, फिर मतलब वो रिटार्डेड ना लगे, ये सब सोच कर मुझे बहुत डिफिकल्टी से गुजरना पड़ा। मैं बार बार प्रीति को या दिया को फ़ोन ही करती रहती हूँ कि आई एम नॉट एबल टू अंडरस्टैंड। तो जब भी मैं शूट करती हूँ दिया या फिर प्रीति या कोई ऐसा क्रिएटिव बंदा वहाँ पर रहता है ताकि मैं डर ना जाऊँ इस कैरेक्टर को लेकर, सो इट इज़ डिफिकल्ट, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू एक्चुअली पोर्ट्रे। सर आप क्या कहेंगे, आपने जिस तरह से जो मॉडिफिकेशन वाली बात है इसकी किस तरह से जस्टिफिकेशन बन सकती है, क्योंकि इन्होंने कहा आप अपने ऐड ऑन कर देते हैं कमेंट्स या जो भी होते हैं डायलॉग, तो वो किस तरह से आप लेते हैं कि किस तरह से मोटिवेशन दर्शकों को मिलने वाली है आपके डायलॉग्स के थ्रू? यार मोटिवेशन का तो पता नहीं, बट मेरे ख्याल से अगर कैरेक्टर एक बार समझ में आ जाए ना तो हर कैरेक्टर का अपना एक लिंगो होता है, उसके बात करने का एक तरीका होता है, और मेरा हमेशा से ये मानना है कि अब तो क्योंकि मैंने खुद भी करके देख लिया लिखा के और एयर भी हो गई ये चीज़, तो लिखने के बाद जो है ना कभी कभी आपको बिल्कुल डिसोसिएट करना पड़ता है अपनी लेखनी के साथ, अपने लिखे हुए मटीरियल के साथ, क्योंकि एक्टर जब एक्टिंग करना शुरू करता है तो ऑन सेट बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि दिमाग में आती हैं आपके, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि शूटिंग करते हुए बदल जाती हैं, तो उसको जस्टिफाई करने के लिए आपको देयर इज़ अ सर्टेन परफॉर्मेंस कंटिन्यूटी दैट वन हैज़ टू मेंटेन, बहुत सी चीज़ें होती हैं जो बदलती हैं, आप उसको थोड़ा सा ट्वीक करते हैं इधर उधर, कुल मिलाकर ये है कि एंड प्रोडक्ट जो है वो अच्छा लगना चाहिए। मतलब ये जो कैरेक्टर जो मैंने देखा है उसमें ये देखा है कि ये अनोइंग कैरेक्टर है लेकिन अनोइंग लगता नहीं, आपको बहुत एंटरटेनिंग लगता है, इरिटेटेड रहता है लेकिन उसे देखकर आपको खुशी मिलती है, तो ये यूनिक है अंबर के बारे में, सो आई थिंक दैट्स रियली नाइस। आपने क्या सीखा मैम, टेलीविजन के टॉप एक्ट्रेस है मैम, आपने बेचारी को सीखने का मौका ही नहीं मिला अभी तक, एक्चुअली हमारा इतना सीन्स हुए नहीं है तो डैड के साथ ही ज़्यादा हुआ, इनसे तो मैं इम्प्रोवाइजेशन सीख रही हूँ और
और थोड़ा और तारीफें करूँ सर? जो शुरू मैं प्लान करके आई थी, जहाँ रुकना होगा मैं नहीं, बट काफ़ी बार ऐसा होता है कि मैं एक सर्टन टोन में बोल रही हूँ तो उनके लाइक ही इज ऑलवेज सजेस्टिंग कि ये तो थोड़ा ऐसे कर सकती है, कभी स्क्रिप्ट से ही मार देंगे, नहीं ये ऐसा कर. सो आई थिंक इट्स आई एम लविंग इट क्योंकि इतने एक्सपीरियंस एक्टर्स हैं तो मुझे बहुत सीखने मिल रहा है. इट्स लाइक अ कोचिंग क्लास फॉर मी बेसिकली. तो ये देखो अल्टीमेटली जितने भी साल हम लोग काम करेंगे जो कुछ भी सीखा है हम लोगों ने अपने पहले वाले से वो साथ लेके जाके तो कुछ फ़ायदा है नहीं. जो यहाँ से उठाया है उसको यहीं पे छोड़ के चले जाओ ज़्यादा बेहतर है. एनीबडी वांट्स टू बेनिफिट फ्रॉम इट वी आर वेलकम. मतलब ऐसे भी हम लोगों ने देखे हैं जो कि मतलब जिनको ज़रा परेशानी होती है इस चीज़ से, लेकिन आई डोंट थिंक उससे डेटर होने की ज़रूरत है. मतलब अगर कोई आपका कमेंट या कोई एक सुझाव किसी को ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करने के लिए हेल्प कर सकता है तो फिर क्यों ना किया जाए. हमारे आस पड़ोस में बिल्डिंग में सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है. अगर आप रेशियो देखेंगे तो आजकल सिंगल पेरेंटिंग ज़्यादा हो रही है साथ के बजाय. और हमारे इस सोसाइटी में एक और नोशन है कि 40 के बाद आपको प्यार हो रहा है, मतलब यू डेटिंग समवन एट 40, गेटिंग मैरिड एट 50, इट इज़ नॉट पॉसिबल. एक टैबू है कि अगर आपने अपना 25 साल क्रॉस कर लिया है, अगर आपने अपनी जवानी छोड़ दी है, सो यू कांट फॉल इन लव. व्हिच नीड्स टू यू नो पीपल नीड टू चेंज देयर यू नो द थिंकिंग अबाउट दिस प्लेस. एवरीबडी नीड्स कंपेनियन. एवरीबडी ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने कॉलेज छोड़ दिया है तो यू कांट फॉल इन लव. सो आई थिंक हमारा शो आएगा तो कोई ऐसे 40-50 के लोग होंगे हु माइट गो आउट एंड फाइंड लव. सबसे पहले तो यही बात कि 40-45 की उम्र के कैरेक्टर्स की कहानी है और उस उम्र के लोग जो है वो कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, वरना हमारे यहाँ पे मतलब 20 के उठाते हैं और 40 के दिखाते हैं क्योंकि दे डोंट वांट टू शो देयर एक्टर्स ओल्ड. सो दैट इज आल्सो मतलब कुछ एक जगहों पे तो एज लीप ले लेके कुछ एक कैरेक्टर्स की उम्र ऐसी हो गई थी कि मतलब देश में पितामह को गंडा बंधवा लेना चाहिए था उनसे. मैंने 25 पे 80 का प्ले किया था. सो आई वाज 25 व्हेन आई वाज प्लेइंग 80 इयर्स ओल्ड. सो देखती है 80 किसी भी कोने से. रेवोल्यूशन नहीं है ये, एक मैं बात बताऊं, यही सच है, ऐसा ही होना चाहिए था. रेवोल्यूशन तो हम तब लेकर आ रहे थे जब 20-25 साल की लड़कियों को जो है हम 60-65 का दिखाना हमने शुरू किया. कई चीज़ें जो हैं वो आपको एज जो है ना वो मतलब अगर कॉन्सेप्ट कोई ऐसा है, एक ऐसी फिल्म है जहाँ पर कि ये धीरे धीरे करके बढ़ता चले जाए, यू कैन बी प्लेइंग 80 और आपके सर पे खिजाब लगा हुआ है, आपकी स्किन पे आपकी उम्र नज़र नहीं आ रही है, वो तो वो झूठ था जो कि हम लोग बेच रहे थे इतने समय से. तो रेवोल्यूशनाइज तो हम वहाँ करने की कोशिश कर रहे थे कि एक समय के बाद जो है विजन या विजुअल्स जो है वो बिल्कुल इफेक्ट ही नहीं करते, आप कुछ भी दिखाएंगे और लोग जो है उसको हाथों हाथ ले लेंगे. वी आर एक्चुअली वी आर कमिंग बैक टू द बेसिक्स कि जो कैरेक्टर जिस उम्र का है वो उस उम्र का कैरेक्टर है वही प्ले कर रहा है. तो एक्चुअली इसमें रेवोल्यूशनाइज करने वाली चीज़ नहीं, ये सच है जो हम लोग देख रहे थे वो रेवोल्यूशनाइज करने की कोशिश थी जो मुझे लगता नहीं कि बहुत ज़्यादा सक्सेस हो रही है. शो को लेके कुछ कंट्रोवर्सीज भी हुई थी शो के आने के पहले, जो जो क्लेम किया गया था जी, प्रेस कॉन्फ्रेंस के ठीक आधे घंटे पहले जब दिया कोर्ट से आई है वो कंट्रोवर्सी भी ख़त्म हो चुकी है. मतलब हम केस जीत चुके हैं, हमारा शो 8-10 बजे ऑन एयर जाएगा बिना किसी कॉन्ट्रोवर्सी के. आई वॉन्ट टू यू नो टेल एंड आस्क दोस पीपल. फिर लोग कहते हैं अच्छा दोबारा भी प्रॉब्लम, ऐसा हो नहीं सकता. क्यों नहीं हो सकता भाई, क्यों नहीं हो सकता? कम से कम मुझ में गट्स है कि अगर दोबारा प्रॉब्लम हुई तो मैं पैरों पे खड़ी होकर बोल सकी बिना डर के कि आप लोग मेरे बारे में क्या लिखेंगे. मुझे इसका फ़र्क नहीं पड़ा, मुझे इसका फ़र्क पड़ा कि जो मेरे बच्चों के लिए सही है, जो मेरे लिए सही है, जो मेरे घर के लिए सही है, जो बच्चों की ग्रोथ के लिए सही है, वो मैं करूँ. और कम से कम वो लोग
जो यहाँ पर भी हैं उनमें से आधे से ज़्यादा लोगों के घर में पत्नी है लेकिन फिर भी एक गर्लफ्रेंड है, या फिर हस्बैंड है फिर भी एक बॉयफ्रेंड है, उससे अच्छी हूँ ना मैं, उससे बाहर आके बोला ना डूड आई डोंट वांट टू स्टे विद यू, सो आई डोंट वांट टू स्टे एंड आई डोंट वांट टू डू इट, आई विल डू व्हाट इज़ राइट विदाउट केयरिंग व्हाट यू पीपल थिंक और व्हाट यू पीपल विल राइट अबाउट मी. और मैं, मुझे लगता है कि हाँ यू आर राइट, मैं एक ऐसा स्टैंड खड़ा करूँगी उन औरतों के लिए जो डरती हैं कि दोबारा अगर उनकी लाइफ में प्रॉब्लम हुई तो लोग क्या कहेंगे, वो कुड़ती रहेंगी, डरती रहेंगी, बच्चों को अच्छा ग्रोथ नहीं देंगी क्योंकि ये डर से कि पड़ोसी उनके बारे में क्या कहेंगे. सो लेडीज़ कम आउट ऑफ दिस पेन एंड डोंट केयर अबाउट देम. थैंक यू सो मच. या प्लीज़ डन. थैंक यू.